हाय गाइस, आज आपके सामने आ रहा हूँ एक नया इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर। गाइस देख पा रहे हो मेरे 3.15 सेटअप पे इसका एक स्पीकर का थोड़ा प्रॉब्लम आया है और एक प्रोग्राम में गया था, उसके बाद से थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है। साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं आ रहा इसमें, इसको रिपेयर करने लेके जाऊंगा, तो इसलिए शो खोल रहा है। ये 400 वाट का स्पीकर है। देख पा रहे इसका फैत करके आवाज़ आ रहा है, एक साउंड आ रहा है दूर से। आवाज़ साउंड ज़्यादा देने से उसका साउंड क्वालिटी अच्छा नहीं आ रही इसमें से, तो इसको खोल रहा है। खोलने के बाद लेके जाऊंगा, देखता हूँ क्या बोलता है। रिपेयर करने के बाद क्या प्रॉब्लम है उसको ठीक से खोल। नहीं टाइम देख खुले तार खुले चेंज करता है इसका, ठीक है जाएगा लगाया फिर। गाइस इस स्पीकर का थोड़ा बहुत साउंड आ रहा है, इसको हम लोग चेक करेंगे क्या प्रॉब्लम आ रहा है, उसके बाद लेके जाएंगे रिपेयर करने के लिए। तो मॉडल का स्पीकर है, आइटम पे 15 इंच स्पीकर है ये। जी गाइस इसका प्रॉब्लम आ रहा है, एक साउंड आ रहा है इसको लगभग, शायद आप लोग सुन पा रहे नहीं गाइस पहुंचे तो इसको बजाऊंगा, इसका साउंड थोड़ा साउंड है। वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने मत भूलना, और दूसरा भी इसको शेयर करना जरूर।